म्यूजिक पेश करने जा रहे हैं आसिफ साबरी और उनके हमनवाओं की आवाज़ में एक दर्द भरा वाक़या। उन्वान है जालिम सास। ये सास अपनी बहू पर किस तरह से जुल्म व सितम करती है, लेकिन बहू अपनी सास के साथ क्या बर्ताव करती है। कलाम लिखा है जनाब फैज़ बदायूनी ने, म्यूज़िक से सजाया है किशोर मल्होत्रा जी ने, रिकॉर्डिंग एस कल्याणी स्टूडियो कपिल गांधी जी की है। तो समाअत फरमाएं ये वाक़या जालिम सास। अगर आप इस चैनल पर पहली मर्तबा विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं। वाक़या सुने जालिम सास। निभे कैसे मरासिब फैज़ ये रास्ता बताता हूँ। निभे कैसे मरासिब फैज़ ये रास्ता बताता हूँ। निभे कैसे मरासिब फैज़ ये रास्ता बताता हूँ। सुनो एक वाक़या इबरत का है तुमको सुनाता हूँ। सुनो एक वाक़या इबरत का है तुमको सुनाता हूँ। सुनो एक वाक़या इबरत का है तुमको सुनाता हूँ। निभे कैसे मरासिब फैज़ ये रास्ता बताता हूँ। निभे कैसे मरासिब फैज़ ये रास्ता बताता हूँ। निभे कैसे मरासिब फैज़ ये रास्ता बताता हूँ। किस्सा हमारा थर थराता है, हमारी आँख रोती है, कलेजा मुंह को आता है। शुरू करता हूँ अब मैं वाक़या, सच्ची कहानी है किसी ये एक घर की ना, ये घर घर की कहानी है। सितमगर सास थी तो रोज ही फितने उठाती थी, बहू पर जुल्म करती थी, उसे हर पल सताती थी। चला करता था कहने में सदाई तो पिसर उसका, किया करता था अच्छी नौकरी नूरे नजर उसका। कहा करती थी जो बीवी नहीं वो काम करता था। बहुत मगरूर था लड़का वो अपनी माँ से डरता था। मिला करती उसे तनख्वाह तो उसकी माँ ही लेती थी। बड़ी मुश्किल से रो रो कर बहू को खर्च देती थी। बहू रो रो के अपनी जिंदगी के दिन बिताती थी। अकेले में वो छुप छुप कर बहुत आंसू बहाती थी। ऐसी सास वो बेटे के अपने कान भरती थी। चला जाता जो बेटा तो बहू को तंग करती थी। चला जाता जो बेटा तो बहू को तंग करती थी। चला जाता जो बेटा तो बहू को तंग करती थी। भरता था बहू आंसू बहाती तब ही उसको चैन मिलता था। सुबह होते बहू को डांट करके वो उठाती थी। जो घर के काम थे सारे बहू से वो कराती थी। जरा सी देर हो जाती तो घर सर पर उठा लेती। बहू को बद्दुआ दे करके गंदी गालियां देती। बहू का
उसी दौरान ही अब तो बहू को था हमल ठहरा। मुसीबत थी बहू को जो भी उसका हल नहीं निकला। जो घर में पहले था माहौल वो बिल्कुल नहीं बदला। बहू थी हामिला फिर भी वो घर के काम करती थी। बहू को फिर भी सास उसकी बहुत बदनाम करती थी। उसे ना लाज आती थी नहीं डरती थी कुदरत से। बहू से बोलती ना थी कभी भी वो मोहब्बत से। हुए 9 माह पूरे साथ फिर उसके हुआ ऐसा। हुए 9 माह पूरे साथ फिर उसके हुआ ऐसा। बड़ी प्यारी सी बेटी हो गई एक उनके घर पैदा। बड़ी प्यारी सी बेटी हो गई एक उनके घर पैदा। बड़ी प्यारी सी बेटी हो गई एक उनके घर पैदा। हुई बेटी जो पैदा मच गया कोहराम सा घर में। खबर सुनते ही बेटी की हुआ मातम सा था घर में। बड़ी मुश्किल से उसने नेक और दस्तूर बांटे थे। सभी को हाथ खाली ही भगाने के इरादे थे। हुई बेटी जो पैदा दादी ने चेहरा नहीं देखा। बहू के पास जाने से था उस लड़के को भी रोका। अजब है खेल कुदरत के अजब करतब दिखाती है। नहीं जो देखा जाता है उसे ही ये दिखाती है। सितम अब भी बहू पर दोस्त तो हर रोज होता था। बड़ी बेचैन रहती थी बहुत दिल उसका रोता था। वो जच्चा थी उसे खाने को ना अच्छी ग़िज़ा देते। खता कुछ भी नहीं होती उसे फिर भी सजा देते। बहू भूखी ही सो जाती ना उसका पेट भरता था। सबब यही था जो ना दूध छाती से उतरता था। जो रोती उसकी बच्ची तो उसे वो चुप कराती थी। जो रोती उसकी बच्ची तो उसे वो चुप कराती थी। बिना ही दूध के बच्ची को वो छाती चुसाती थी। बिना ही दूध के बच्ची को वो छाती चुसाती थी। बिना ही दूध के बच्ची को वो छाती चुसाती थी। जमाने भर का ही गम लिखा था उसके मुकद्दर में। नहीं हमदर्द था उसका कोई भी इस भरे घर में। कभी शौहर से जाकर के अगर फरियाद करती थी उसे दुदकार देता वो बहुत ही डांट पड़ती थी। अगर वो मांगती पैसा तो कहता माँ से ले लेना। अगर वो कहती जाने को तो कहता माँ के संग जाना। तरस खाता नहीं था बाप भी वो छोटी बच्ची पर। हमेशा डांटता माँ बेटी को हर रोज गलती पर। हुई 2 साल की बेटी तो फिर ये माजरा गुजरा। हुई वो हामिला फिर से उसे फिर से हमल ठहरा। अजब थी कैफियत तारी उसे उल्टी सी आती थी। बहुत घबराता उसका दिल नहीं वो चैन पाती थी। इसी हालत में उसको काम भी सब घर का करना था। मिला
तन्हा सहना था। इधर बेटी थी छोटी सी बहुत ही तंग करती थी। इधर बेटी थी छोटी सी बहुत ही तंग करती थी। उसे बहलाती थी लेकिन नहीं वो बहल पाती थी। उसे बहलाती थी लेकिन नहीं वो बहल पाती थी। उसे बहलाती थी लेकिन नहीं वो बहल पाती थी। सुना जब सास ने के फिर बहू को है हमल ठहरा, दुआ करके ये बोली या खुदा कर दे अता बेटा। अगर बेटा जो हो जाए तो मैं लंगर चलाऊंगी, बुलाकर घर फकीरों के लिए खाना खिलाऊंगी। तभी कुछ काम से आई बहू थी वो रसोई में, के पीछे पीछे उसके सास भी आई रसोई में। कहा था सास ने इस बार जो बेटा नहीं होगा, समझ ले ऐ बहू अंजाम कुछ अच्छा नहीं होगा। तुझे बेटे से पिटवा करके मैं घर से भगाऊंगी, मैं अपने लाडले की दूसरी शादी रचाऊंगी। सासू माँ ये सब है हाथ कुदरत के सब मोहताज दुनिया में खुदा की एक इनायत के। वहीं से बेटियां आती वहीं से बेटा आता है, वही खुशियां अता करता वही सपने सजाता है। मुझे उम्मीद है वो ही मेरी बिगड़ी बनाएगा। मुझे उम्मीद है वो ही मेरी बिगड़ी बनाएगा, अता करके मुझे बेटा मेरा गुलशन खिलाएगा। अता करके मुझे बेटा मेरा गुलशन खिलाएगा। अता करके मुझे बेटा मेरा गुलशन खिलाएगा। खुदा के सामने ना आदमी का जोर चलता है, बिना मर्जी के उसके एक भी पत्ता न हिलता है। अगर वो चाहता पत्थर को भी हीरा बनाता है, गुमा करते हैं जो उनको बुलंदी से गिराता है। गुजारिश आपसे है आगे की भी दास्तां सुनिए, हुआ क्या साथ उनके गौर से पूरा बयां सुनिए। बहू अब सास के जुल्मों सितम से आ गई आजिज, बदन पे सास के एक रोज पूरे गिर गई फालिज। नहीं वो बोल ही पाती नहीं वो चल ही पाती थी, पड़ी रहती थी बिस्तर पे बहुत आंसू बहाती थी। अकड़ सारी गई उसकी खुदा की पड़ गई लाठी, अता कर दी बहू की सास को अब रब ने मोहताजी। बहू हाथों से अब अपने उसे खाना खिलाती थी, किया करती थी मालिश फर्ज वो अपना निभाती थी। बहू की देख कर खिदमत वो जालिम पानी पानी थी। बहू की देख कर खिदमत वो जालिम पानी पानी थी। बहू के हाथ में उस सास की अब जिंदगानी थी। के हाथ में उस सास की अब जिंदगानी थी। बहू के हाथ में उस सास
न कोई उसको शिकवा था। दुआएं मांगती थी उसकी सेहत की नमाजों में। बहुत ही दर्द था प्यारी बहू की उन सदाओं में। खुदा ने सुन ली फरियादें, खुशी उनको अता कर दी। मिली अब सास को सेहत, सभी गम की दवा कर दी। लगा कर सास सीने से बहू को अश्क भर लाई। किए थे जो सितम उसने बहुत उन पे वो पछताई। कहा फिर सास ने बेटे से अपने मेरी बच्ची है। कमी मुझ में थी मेरी तो बहू लाखों में अच्छी है। कि ये लड़के ने जो जुल्मों से तमुल पे था शर्मिंदा। बहू से मांग ली माफी, बना अब नेक वो बंदा। करम ऐसा हुआ रब का, बहू को मिल गई खुशियां। हुआ लड़का था पैदा, खिल गई थी दिल की अब कलियां। बहू जो आज है कल को वही तो सास बनती है। जो आज है कल को वही तो सास बनती है। बहू जो आज है कल को वही तो सास बनती है। निज़ामे फैज़ है यही, इसी से दुनिया चलती है। निज़ामे